हिचकी असल में खांसी ही का दूसरा नाम है। हिचकी की वजूहात में अल्कोहल का ज्यादा इस्तेमाल, कोई खुशी या फिर गमी की बात सुनकर जिस्म के दर्जा हरारत में इजाफा, जरूरत से ज्यादा खाना, कोई धचका, हवा की कमी, सिगरेट नोशी और परेशानी शामिल हैं। इसकी दूसरी वजूहात में खाना तेजी से खाना शामिल है और अगर कोई शख्स खाना खाने के बाद पानी पी लेता है तो ये हिचकी की बड़ी वजह बनती है। सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि जानवर भी हिचकी लेते हैं। जानवरों में बिल्ली, कुत्ता, खरगोश और घोड़ा वो जानवर हैं जो हिचकी लेते हैं, लेकिन हिचकी की निस्बत इंसानों, खास तौर पर बच्चों में ज्यादा होती है बड़ों के मुकाबले में।